वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल। मैं हाँ दिव्या शर्मा। अज मैं तुहानूं दस्सण जा रही हाँ 3 रोगां नूं किवें दूर कर सकते हैं, वो भी गारंटी नाल 100% नैचुरल है। कुछ लोगों नूं एसिडिटी बहुत बनती है, उहदे करके सिर दे विच दर्द होना, सीने विच जलन होनी या फिर पेट दर्द होना, गैस बननी, ये प्रॉब्लम आती है। ये प्रॉब्लम मोस्टली दोपहर के टाइम ज़्यादा होंदी है। तो कुछ लोगों को गोडियां दे विच बहुत दर्द होंदा है, जोड़ां दे विच बहुत दर्द होंदा है, तो वो ज़्यादा दर्द हमेशा ही सवेर के टाइम उन्होंने ज़्यादा फील होंदा है। यानी कि उन्होंने बॉडी दे विच जिहड़ी वात जिहड़ी वाई बनती है वो सवेरे ज़्यादा बनती है। कुछ लोगों को खांसी बहुत आती है तो वो रात को ज़्यादा अपना विकराल रूप धारण कर लेंदी है। इस करके इन्हां तीनों चीज़ों को किवें ठीक किया जाए कि तुहाडी फैमिली कदे किसी को एसिडिटी ना होवे, कदे किसी को जोड़ां दा दर्द ना होवे, घुटनियां दा दर्द ना होवे ते खांसी ना होवे, उस वास्ते ये तीनों ट्रीटमेंट बहुत ही बेनीफिशियल ने। सब तो फस्ट गल करते हैं एसिडिटी की। जिन्होंने भी एसिडिटी बनती है वो शाम के मतलब दोपहर के टाइम ज़्यादा होंदी है। इसनूं दूर करने वास्ते जदों भी सब्जी बनाओ, जीरा पाने की बजाय तुसीं अजवाइन का तड़का लगाओ, या फिर जीरा पाना है तो पाओ, तुहाडी मर्जी है, लेकिन अजवाइन ज़रूर पाओ आधा चम्मच। एवें करके जो सब्जी बनाने हो तो कदे भी उस सब्जी नूं खाण नाल एसिडिटी नहीं बनेगी। जे तुसीं बाहरों खा के खाना आ रहे हो तो फिर थोड़ी जी अजवाइन वैसे खा लो, ताकि जिहड़ी जिहड़ी पित्त इकट्ठी हो रही है तुहाडे अंदर, जिहड़ा एसिड इकट्ठा हो रहा है वो बाहर निकल जाए। वैसे घर दी सब्जियां खानी चाहिए, वही फायदेमंद होंदियां ने। इस करके आपकी सब्जी नूं जो तड़का लग रहा है दोपहर के टाइम, सिर्फ जिहड़ा भी दोपहर के टाइम आप तड़का लगा रहे हैं उस दे विच अजवाइन जरूर पाओ। उस तो इलावा हुण आपां गल करते हैं वात की, यानी कि जिहड़ी वाई बॉडी च आंदी है, गोडियां च गिट्टियां च दर्द, जोड़ां च दर्द, लत्तां च दर्द, वो सवेर के टाइम ज़्यादा हुंदा है। तुसीं सवेरे सवेरे की करना है, 1 चम्मच रात नूं पानी दे विच मेथी दाना भिगो के रख देना है, सवेरे उस पानी नूं भी पी लेना ते उपरों मेथी दाना भी खा लेना है। एवें जेकर किया जाए तो जिन्हां दी बॉडी दे विच वात इकट्ठी हुंदी है वो नहीं होएगी। 3 महीने तुसीं रेगूलर करना है। जिहड़े इंसान बिल्कुल तंदुरुस्त ने ते तंदुरुस्त ही रहना चाहते हैं वो 10 दिन इस ट्रीटमेंट नूं फॉलो करन, उस तो बाद 15 दिन का ब्रेक करन, फिर 10 दिन फॉलो करन, फिर 15 दिन का ब्रेक। इस टाइप नाल तुसीं अपनी रूटीन नूं रख सकते हो। इस तो इलावा जिन्होंने अर्थराइटिस, जॉइंट पेन या फिर जोड़ों का दर्द है, उन्होंने इस ट्रीटमेंट को 3 महीने रेगूलर करना है, फिर 15 दिन का गैप करना है, फिर 3 महीने करना है, ताकि बॉडी के जी वाई जी वात इकट्ठी हो रही जिसके करके कि जोड़ों का दर्द हो रहा है वो ना हो। हुण आपां लास्ट गल करते हैं कफ यानी खांसी। जिन्होंने भी खांसी होंदी है रात को ज़्यादा हो जाती है, तो इसनूं किवें दूर किया जाए। फस्ट ऑफ ऑल एक ट्रीटमेंट नहीं है, एक सलाह है। जिन्होंने भी जिहड़े भी लोग चाह पींदे ने, ते वैसे चाह माड़ी चीज़ है, चंगी चीज़ नहीं है, लेकिन बहुत सारे लोग ने जिहड़े पींदे ने, आदत है, हैबिट है सानू, तो उहदे विच 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर पा के ही पियो ताकि खांसी होवे ही ना कदे। हुण आपां गल करते हैं जे खांसी हो रखी है तो उन्होंने किवें ठीक किया जाए। 1 चम्मच अदरक का रस लेना है, उस रस दे विच तुसीं आधा चम्मच शहद मिक्स करके 1 चुटकी काली मिर्च मिक्स करके ले लेनी है। एवें जेकर लिती जाती है तो खांसी नहीं आएगी। इस तो इलावा जे तुसीं शहद यूज़ नहीं करना चाहते तो तुसीं उन्ना क गुड़ ले लो तो काली मिर्च ते अदरक का रस ले लो। एवें करके लैन नाल भी खांसी ठीक होंदी है। शहद या गुड़ चो कोई भी चीज़ तुसीं प्रेफर कर सकते हो। ये सीगी एक है जी इन्फॉर्मेशन जिहड़ी 3 रोगां नूं ठीक करदी है, 3 अलग अलग तरीकों नाल, क्योंकि ये तीनों ही तरीके अपनी बॉडी नूं सहने पैंदे ने। सवेरे सवेरे वात किसी भी चीज़ का दर्द सहना पै जाता है, कदे किसी को दोपहर के टाइम एसिडिटी, किसी को रात के टाइम खांसी, तो इसको ठीक किया जा सकता है। जेकर ये वीडियो तुहानूं वधिया लगी होवे तो इसनूं लाइक जरूर करिया जे ते आपदे फ्रेंड्स दे नाल जरूर शेयर करिया जे। मिलते हैं आपां नैक्सट वीडियो दे नाल। उद तक वास्ते गुड।